छोटू देख गाड़ी बार बार रुक रही है। जी अभी देखता हूँ। सागर तू? अरे ये तो शुभम है। अब ये मेरा मजाक उड़ाएगा कि मैं ये काम कर रहा हूँ। अबे तू मैकेनिक का काम कर रहा है? हाँ, कॉलेज में तो बोलता था बहुत बड़ा काम करूंगा, ये कर रहा है तू बड़ा काम। हालात बुरे हो गए। हालात को क्यों दोष देता है? इंसान जो होता है अपने कर्मों से होता है। मुझे देख, मैं कॉलेज में पढ़ता था और तू आवारागर्दी करता था। अब देख अपनी हालत। शायद मेरी किस्मत में यही था। किस्मत होती नहीं, बनानी पड़ती। बेटा कितना टाइम लगेगा? बस हो गया डैड। कॉलेज का पुराना क्लासमेट मिल गया था। पापा है मेरे, कश्मीर ले जा रहा हूँ घुमाने। स्वर्ग बोलते हैं स्वर्ग, और ये सब मैंने किस्मत से नहीं अपनी मेहनत से पाया है। 300 रुपए ये ले और 200 टिप रख। ये मैकेनिक तेरे कॉलेज में था? हाँ, उसने तुझे दिया क्या था? कुछ नहीं, ये कागज दिया था। देखना क्या है इसमें। कह रहा था तूने मुझे टिप दिया है, मैं भी तुझे टिप दूंगा। इसमें लिखा है कि अगर मरीज बीमार हो तो उसे डॉक्टर के साथ मजाक नहीं करना चाहिए। ये क्या है? कुछ नहीं, गरीबी ने उसे पागल कर दिया है। पापा क्या हुआ? ब्रेक नहीं लग रही। पापा क्या हुआ? ब्रेक नहीं लग रही।